दोस्तों शार्पी की पावर सप्लाई रिप्लेस करते समय किस किस बात का ध्यान दें। तो दोस्तों शार्पी की पावर सप्लाई पहले तो देख लें कि हमारी जो साइज़ है पर छुट्टो बैठेगी या नहीं बैठेगी। इसके ऊपर जो सप्लाईज है वो हमें लग रही है या नहीं लग रही है। जैसे 3612 है तो 3612 और 380 तो सेम सप्लाई ले लें, सेम साइज ले लें। उसके बाद आप AC कनेक्शन कर दें, पहले केयरफुली करें। अर्थ का कनेक्शन अर्थ पे जाने दें, प्लस माइनस न्यूट्रल फेज बराबर लगाएं। उसके बाद सेकंड जो सप्लाई होती है V1 V2 की, इस सप्लाई के ऊपर आप विशेष ध्यान दें। V1 और V2 चेक कर ले कि किस तरफ आपका 12 वोल्ट आ रहा है, किस तरफ 36 वोल्ट आ रहा है। कभी कभी ये चेंज रहता है और ये गलती कभी ना करें। जहाँ 36 है चेक करके मीटर से और फिर लगाएं उसको। इग्निटर का कनेक्शन दोस्तों लास्ट में करते हैं। इसका भी प्लस माइनस का देख लें। कनेक्टर कभी कभी अलग अलग आते हैं तो इसका प्लस किधर है, माइनस किधर है। और इसको लगाने के बाद में अगर कुछ पहले सबसे पहले 3612 लगा के चेक कर ले ऑन करके, उसके बाद लास्ट में इग्निटर लगाएं, क्योंकि कभी कभी इग्निटर शॉर्ट रहते हैं और पावर